मिस्टर पिंटू प्लीज पिक अप द कॉल। पिंटू जी आप कहाँ पर हैं? आपका फ़ोन का घंटी बहुत देर से बज रहा है, कृपया करके अपना फ़ोन उठा लीजिए पिंटू जी। पिंटू जी आपको किसी ने तहे दिल से याद किया है, कृपया करके अपना फ़ोन उठा लीजिए पिंटू जी। पिंटू जी योर फोन इज रिंगिंग, प्लीज पिक अप द कॉल।